एट पेज नंबर 362 एक्सप्लेन द एडवांटेजेस ऑफ ब्रांडिंग, सेलर को इसके क्या फायदे हैं, इवन ब्रांडिंग के कंज्यूमर को भी फायदे हैं. देन लिस्ट द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ गुड ब्रांड नेम, कल भी डिस्कस किया था, इजी टू प्रोनाउंस होना चाहिए, रिटेनिंग पावर होनी चाहिए, यूनिक होना चाहिए, ठीक है, और शुड रिफ्लेक्ट द फीचर ऑफ द गुड्स. हमेशा मेरे माइंड में यही एग्जाम्पल आती है, जैसे वैनिश, सो इट इज डिफाइनिंग द फीचर ऑफ द डिटर्जेंट पाउडर, लाइक वंस यू विल बी यूजिंग इट योर स्टेन्स फ्रॉम द क्लोथ विल डेफिनेटली गेट वैनिश्ड. सो इस तरह से प्रोडक्ट के फीचर के साथ भी रिलेट कर सकते हैं आप नेम को. What is the meaning of societal concept of marketing? Societal concept of marketing क्या है भाई? Whereby we see the social responsibility of the business towards the society. You need to be socially responsible towards the society. You need to think about the well-being of the community because you are the part and parcel of the society. So that's why you can't ignore the benefits. Or you can say well-being of the society members. List the characteristics. Convenience product हमारे syllabus में से delete है, छोड़ दीजिए. Fourth question. Advantages of packaging of consumer goods. Consumer goods like squash की bottle, like juice का tetra pack, like milk packet में आना या pack में आना. तो consumer goods की जब अच्छी packing होती है तो उनकी basic characteristics क्या हो जाती हैं? Preserve हो जाती है. Shampoo का pump bottle में आना, that is easy to use. बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स भी क्या हो गई, उसकी प्रिजर्व हो गई और हमें यूज करने में भी उसको क्या है, आसानी है. सो लाइक दैट वे एडवांटेजेस ऑफ पैकेजिंग ही इज डिमांडिंग फ्रॉम यू. व्हाट आर द लिमिटेशन ऑफ एडवर्टाइजमेंट, ये भी हमारे सिलेबस में से डिलीटेड है, छोड़ दो. दैट आर ऑब्जेक्शंस. लिस्ट 5 शॉपिंग प्रोडक्ट्स, ये भी छोड़ दीजिए. टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट हमारे सिलेबस में से डिलीटेड है. आगे आइए शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस पे. व्हाट इज मार्केटिंग? Marketing is a process of what? Marketing is a process of what? Selling the goods from production center to consumer center, or it is a sum total of all those activities which help to sell the goods. सारी उन activities का total जो help करती हैं हमारा सामान बेचने में. What function does it perform in the process? 12 functions जो आपको दे रखे हैं, gathering the information से लेके end warehousing तक और transportation तक. That all functions is demanding. Direct नहीं आएगा, मैं बार बार कहती हूँ. Product concept और production concept में क्या difference है? Who will tell? What is the difference between product concept and production concept? Yes. Product and production. दोनों में से पहले कौन सा concept आता है? Sequence wise. Yes, production stress upon quantity. More quantity or large quantity is to be produced. And product stress upon quality of the product. Hereby the quality of the product is to be improved. And whenever you are producing the inferior qualities, you don't ensure the sale of the goods. But once you start producing superior quality of product, your sale can automatically be enhanced. So as the consumer becomes aware, they are conscious enough, they are not going to compromise with the quality. So that's why nowadays our business houses, they are following this product concept. Quality wala saman bana ke bechte hain. Agla bhi nahi aana. Product is a bundle of utility. Do you agree? Rehne dijiye. Product ke features nahi hai. Industrial product nahi hai hamare syllabus mein. Distinguish between convenience and shopping product nahi hai. Sixth bhi nahi hai. Product is a mixture of. Yes. What is the functions of labeling? What are the functions of labeling? Yes, tell me. Functions of labeling. It describes the product. It gives the instructions how to use the product or basic information which is required by the user that is being printed on label. Anything else? Label also help to identify the product. Label also help to promote the product. Kyunki label ke upar hi aap likh ke bhejte hain buy one get one free. Theek hai ya 20% extra usi ka part rehta hai. तो लेबल हमारा सामान को आइडेंटिफाई करने में भी हेल्प करता है, प्रमोशन ऑफ गुड्स में भी हेल्प करता है. देन डिस्कस द रोल ऑफ इंटरमीडियरीज इन द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कंज्यूमर नॉन ड्यूरेबल गुड्स. एक्चुअली इंटरमीडियरीज का रोल भी हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन ये प्लस वन क्लास में हम लोगों ने किया होता होलसेलर का फंक्शंस या सर्विसेज ऑफ होलसेलर्स टू द मैन्युफैक्चरर और टू द कंज्यूमर. डायरेक्ट नहीं आएगा ये भी. Factors determining the choice of channels of distribution. ये हम लोगों ने करे हुए.
प्रोडक्ट रिलेटेड फैक्टर, मार्केट रिलेटेड फैक्टर, ये भी डायरेक्ट सिलेबस में नहीं है, माइंड इट। बहुत सारे टॉपिक तो कंपोनेंट्स मैंने कल भी करा था कि मैंने आपको करवाए हैं, लेकिन सिलेबस में नहीं है, जो नया सिलेबस आया। डिफाइन एडवर्टाइजिंग, ये है हमारे सिलेबस में और उसके दो या तीन फीचर है, हु विल टेल। एडवर्टाइजिंग इज अ टूल ऑफ कम्युनिकेटिंग फ्रॉम सेलर टू बायर, इन्फॉर्मिंग हिम और हर अबाउट द प्रोडक्ट अवेलेबिलिटी, अबाउट द फीचर्स ऑफ द प्रोडक्ट। इट इज अ पेड फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन और नॉन पेड फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन? इज इट पेड और नॉन पेड? इट इज अ पेड फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन, यस, अनडाउटेडली इट इज पेड फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन। देन वी कैन इजिली आइडेंटिफाई द स्पॉन्सर इन द एडवर्टाइजमेंट। एडवर्टाइजमेंट में स्पॉन्सर को मैं बहुत जल्दी ढूंढ लेती हूँ। एनीथिंग एल्स, डायरेक्ट फीडबैक इज नॉट पॉसिबल बिकॉज द मार्केटियर और द सेलर नेवर कम्स इन टू द डायरेक्ट कॉन्टेक्ट विद द कंज्यूमर। कंज्यूमर के डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में वो नहीं आता, इसलिए हमें डायरेक्ट फीडबैक नहीं मिल पाता इन एडवर्टाइजमेंट। नाउ कम टू नेक्स्ट, डिस्कस द रोल ऑफ सेल्स प्रमोशन एज एन एलिमेंट ऑफ प्रमोशन मिक्स, मतलब इंपॉर्टेंस ऑफ सेल्स प्रमोशन आपने इसमें लिखना है। आगे चलिए, डिफाइन मार्केटिंग, हाउ इज इट डिफरेंट फ्रॉम सेलिंग? सेलिंग और मार्केटिंग का डिफरेंस है। ही विल गिव यू द हेडिंग ऑफ डिफरेंस एंड देन ही विल आस्क दिस क्वेश्चन। डायरेक्ट कभी नहीं पूछेगा कि खुद डिफरेंस लिखो। देन व्हाट इज मार्केटिंग कॉन्सेप्ट? व्हाट इज द फोकस ऑफ मार्केटिंग कॉन्सेप्ट? What is the focus of marketing concept? Maximum consumer satisfaction is the focus of marketing concept. How does it help in effective marketing of goods and services? Marketing concept hamari kaise help karta hai saman ko bechne mein aur services render karne mein? Yes. Yes, how? How marketing concept can help us to sell the goods effectively, to render the services effectively? How will you answer this question? Anji, convincing power, okay. We ensure the maximum satisfaction of the consumer. It means ki we are producing or selling them qualitative product. ठीक है, हम उन्हें convince करते हैं सामान खरीदने को, because we just propagate about our goods that our goods are of good quality. They are having so many benefits. So once they are being convinced, they will be buying our product, right? In that way, it is helping us to have effective marketing of goods and services. What is marketing mix? What is marketing mix? Chapter में marketing mix कितने हैं? और elements of marketing mix क्या है? बोलो। How many elements of marketing mix? Terms पढ़ने ही नहीं शुरू करी। 4 P's. बोलो नाम अब। That are the elements of marketing mix. So it is a combination of different components. That is first is product, then price, then physical distribution and promotion. Third number पे promotion रखो, fourth number पे physical distribution. ठीक है, combination of different elements of marketing is called marketing mix. चार इसके elements हैं. ठीक है, how does branding help in creating product differentiation? नाम हमेशा आपकी एक अलग से पहचान बनाता है. तो as you have a uniqueness in your name, you are printing that name on the label of the product. So this will help to identify the product. Yes, who will tell me what are the factors affecting determination of price of a product? किसी भी product के price को determine करने में कौन कौन से factors हमारी help करते हैं? हाँ जी बोलो। बिल्कुल ठीक है, price of the competitors. ठीक है, if they are selling at a low price, you will also fix your product's price low. Any other point? बिल्कुल ठीक है, demand. If there is a high demand, you can fix high price. Because the people are ready to buy the product at any cost. ठीक है, if there is low demand, तो demand को बढ़ाने के लिए आप अपने product का price कम रखोगे. Anything else? Product cost. So many factors are there. आपने खुद raw material पे कितना खर्चा किया है, manufacturing process पे कितना खर्चा हुआ है. So it depends upon the cost of the product also. So many other factors are there. What do you mean by channels of distribution? What do you mean by channels of distribution? Who will tell? It is a combination of intermediaries or it is a chain with the help of which the goods are being transferred from production center to consumption center. So we include here in what? On one side we have manufacturing company, then we have wholesalers and we have retailers, and ultimately the things reaches to consumers. Functions hamare syllabus mein nahi hai directly.
मेजर एक्टिविटीज इन्वॉल्व का मतलब कंपोनेंट्स हैं वो भी नहीं है। दोबारा बोलो। डायरेक्टली का मतलब सिलेबस, उसने सिर्फ सिंपल बोला फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन कॉन्सेप्ट बस। सिलेबस मैंने कल पढ़वाया था, सिलेबस मैंने भेजा भी हुआ है, सो लेट मी सी द सिलेबस फर्स्ट। आप पास दिस बैग, सिलेबस देखते हैं। दो चीजें लिखी हैं फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में, मैंने करवाए हुए आपको कंपोनेंट्स भी फंक्शंस भी। उसने जो हमें लिख के भेजा है वो देखो जरा। Yes, what he sent in our syllabus, let me tell you. Physical distribution concept, और दूसरे वाले कॉलम में लिखा understand the concept of physical distribution, that's it. No components, no functions, सिर्फ मीनिंग आना चाहिए आप, ठीक है। प्राइस का भी ऐसे ही है, प्राइस का कॉन्सेप्ट और फैक्टर्स उसके हैं ही दो टॉपिक, दोनों हैं हमारे सिलेबस में। जब मैं प्रोडक्ट की बात करती हूँ तो प्रोडक्ट से रिलेटेड ब्रांडिंग आना है, लेबलिंग आना है, पैकेजिंग आना है, बस, ठीक है। तो टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट नहीं है हमारे सिलेबस में। जब हम प्रमोशन की बात करते हैं तो एडवर्टाइजमेंट भी आना है, पर्सनल सेलिंग भी आना है, सेल्स प्रमोशन भी और पब्लिक का रिलेशन भी। सो ही कंसिडर अंडर प्रमोशन पब्लिक का रिलेशन। सो व्हाट ही मिस्ड देन, हाउ मेनी एलिमेंट्स ऑफ प्रमोशन मिक्स इज देयर, एडवर्टाइजमेंट, पर्सनल सेलिंग एंड सेल्स प्रमोशन और पब्लिक रिलेशन भी, वो इसी में बोल रहा है। बस इतना सिंपल कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट ही है, फिलोसफीज हैं जिसे आप मार्केटिंग कॉन्सेप्ट कहते हो, फंक्शंस ऑफ मार्केटिंग है। मतलब चैप्टर ओवरऑल इजी कर दिया, इतना लेंथी नहीं है चैप्टर, ठीक है। अगला दोनों छोड़ दो, ये डिफरेंस बिटवीन लास्ट पेज पे है। एट्थ क्वेश्चन नहीं करना, एक्सपेंडिचर ऑन एडवर्टाइजमेंट इज अ सोशल वेस्ट दैट इज लिमिटेशन, लिमिटेशन हमारे सिलेबस में से डिलीटेड है। डिफरेंस बिटवीन एडवर्टाइजमेंट एंड पर्सनल सेलिंग हमारे सिलेबस में है, सो ये उसने टेबल की फॉर्म में दे रखा है। प्रोजेक्ट एंड असाइनमेंट वाले छोड़ दो, हाँ नेक्स्ट डिस्कस करते हैं। एज अ मार्केटिंग मैनेजर ऑफ अ बिग होटल लोकेटेड एट एन इम्पॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन, आप कहता अपने आप को अज्यूम करो कि आप एक बिग होटल के मैनेजर हो, वो भी मार्केटिंग मैनेजर। व्हाट सोसाइटल कंसर्न्स वुड बी फेस्ड बाय यू एंड व्हाट स्टेप वुड यू प्लान टू टेक केयर ऑफ दीज कंसर्न्स, डिस्कस। एक टूरिज्म और टूरिस्ट प्लेस पे आपका होटल है, आप सोसाइटी के बेनिफिट के लिए कौन से पॉइंट्स माइंड में रखोगे? यस, एक तो वहां पे आने वाले लोग गार्बेज वगैरह ना फैलाएं, ठीक है। दूसरा पोल्यूशन ना हो हमारे उस एरिया में, गंदगी ना हो, एनीथिंग एल्स। और सोसाइटल कंसर्न क्या है, उस टूरिज्म प्लेस को गंदा नहीं होने देना, एनीथिंग एल्स विच यू वॉन्ट। हाँ, पार्किंग प्रॉब्लम, बिल्कुल ठीक है, पार्किंग प्रॉब्लम, मतलब वहां के रेजिडेंट्स को कोई प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े। पार्किंग लॉट आपने अपना बनाना है, हो सकता है अंडरग्राउंड हो या जो क्रेन से ऊपर गाड़ियां लेके जाने वाला, तो कुछ ऐसे भी कर सकते हो। सो इट इज योर सब्जेक्टिविटी बेस्ड। जब एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन आएंगे, और वो सेकंड टर्म में आने हैं वैसे, बट टू गेट द कॉन्सेप्ट क्लैरिटी यू शुड बी फेमिलियर कि क्या होना चाहिए। दिस ही कैन आस्क एंड ही कैन पुट यू द एमसीक्यूज फॉर्म कि आप कौन सा बेस्ट स्टेप करोगे, तो देयर बाय यू नीड टू चूज। अगले ऐसे ही है, नो नीड, कुछ प्रोडक्ट्स के हैं, कुछ ऐसे ही हैं। सो विद दिस इट इज ओवर, मार्केट दिस बुक इज ओवर फॉर दिस टर्म, राइट। मार्केटिंग मैनेजमेंट ही था इस बुक में से। नाउ वी हैव टू स्टार्ट विद प्लानिंग एंड दैट इज द फोर्थ चैप्टर ऑफ आर फर्स्ट बुक। फ्रॉम टुमारो ऑनवर्ड यू विल ब्रिंग योर प्लानिंग बुक। थोड़ा सा प्लानिंग का मैं आपके साथ डिस्कस जरूर करूंगी, और प्लानिंग मैं बता चुकी हूँ व्हेन आई डिस्कस द फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट इन माई फर्स्ट चैप्टर। हु विल एक्सप्लेन प्लानिंग, हु विल एक्सप्लेन प्लानिंग, एनीवन? डू यू डू प्लानिंग डेली? चलो ऐसे डिस्कस करते हैं, हमारे डेली लाइफ में प्लानिंग की कोई प्लेस है, कोई स्पेस है? डू यू प्लान, डू यू प्लान एनी टाइम और एवरी टाइम? डू यू प्लान डेली? यू प्लान डेली? यू डोंट प्लान? व्हेन स्पेशली यू प्लान? एग्जाम्स के टाइम,
वी मेक अ टाइम शेड्यूल एंड अकॉर्डिंगली वी स्टार्ट स्टडिंग. डेली प्लानिंग भी होती है, मेरी तो डेली प्लानिंग भी होती है. व्हेन वी स्लीप एंड वी कीप आवर अलार्म ऑन, तो वो प्लानिंग ही तो है, अगले दिन की प्लानिंग है ना कि सुबह मेरे को इस अलार्म बजने से पहले या बजने पे ही उठ जाना है. सो दिस इज व्हाट प्लानिंग. तो प्लानिंग डेली लाइफ में भी होती है. सो प्लानिंग की अगर मैं डेफिनेशन की बात करूं तो इट मीन्स थिंकिंग इन एडवांस अबाउट फ्यूचर. थिंकिंग इन एडवांस अबाउट फ्यूचर. जब मैं अगले दिन के बारे में सोच के सोती हूँ तो डेफिनेटली आई एम थिंकिंग अबाउट फ्यूचर. इट मीन्स आई एम प्लानिंग. व्हेन आई एम विजिटिंग समवेयर आई डू प्लान, आई मेक अ लिस्ट. मेरे को अपने साथ कौन सा सामान कैरी करना है, मेरे को लगेज में क्या लेके जाना है. और उससे भी पहले प्लानिंग मेरी रिजर्वेशन की हो जाती है, मैंने बाय एयर जाना है, बाय रोड जाना है या बाय ट्रेन जाना है. सो वट एवर स्टेप्स वी टेक ओवर फॉर फ्यूचर एक्टिविटीज, दैट इज कॉल्ड प्लानिंग. हमारे सिलेबस में से टाइप्स ऑफ प्लान्स लास्ट ईयर भी डिलीट था, मेरे को लगता वो नहीं आएगा. तो प्लान के साथ आई एन जी लगा दिया तो प्लानिंग बन गया. तो इट इज ऑल्सो अ प्रोसेस. इट इज अ प्रोसेस ऑफ सेटिंग ऑब्जेक्टिव्स, ऑफ सेटिंग ऑब्जेक्टिव्स. प्लानिंग में पहले हम अपने गोल्स फिक्स करते हैं, हम अपने ऑब्जेक्टिव्स फिक्स करते हैं एंड देन alternative courses of action is developed. एक काम को करने के कई ढंग हो सकते हैं, जो ढंग है उन्हें ऑल्टरनेटिव कोर्सेज ऑफ एक्शन कहते हैं. मैंने छुट्टियों में गोवा जाना है तो मैं बाय एयर जाऊं कि बाय ट्रेन जाऊं या बाय रोड जाऊं. सो आई हैव दैट ऑल्टरनेटिव कोर्सेज ऑफ एक्शन. अगर टाइम मेरे लिए प्रायोरिटी है तो आई विल प्रेफर टू गो बाय एयर. अगर पैसे का कोई ड्रॉबैक नहीं है तो अगेन आई विल प्रेफर टू गो बाय एयर. ठीक है, अगर मेरे पास अनलिमिटेड टाइम है तो मैं बाय रोड भी जाना प्रेफर करूंगी. सो यू हैव टू डिसाइड कौन सा ऑल्टरनेटिव कोर्स ऑफ एक्शन आप अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए अडॉप्ट करोगे. सो दिस ऑल इज बीइंग डन इन प्लानिंग एंड प्लानिंग यूज टू गिव अस द आंसर ऑफ सो मेनी क्वेश्चन. व्हाट इज टू बी डन, हाउ इट इज टू बी डन, व्हेन इट इज टू बी डन एंड बाय होम इट इज टू बी डन. प्लानिंग इन सारे क्वेश्चंस के हमें आंसर देती है. व्हाट इज टू बी डन मींस व्हाट इज माय गोल, मेरे को क्या करना है. हाउ इट इज टू बी डन, मेरे को वो कैसे करना है. ऑल्टरनेटिव कोर्सेज ऑफ एक्शन में से कोई एक बेस्ट ऑल्टरनेटिव कोर्स मेरे को क्या करना है सेलेक्ट. टाइम, कितने टाइम में मेरे को करना है और कौन करेगा वो भी काम. टॉप मैनेजमेंट खुद थोड़ी ना करेगी, टॉप मैनेजमेंट तो वर्क को एलोकेट कर देगी अमंग द मिडिल लेवल एंड द लोअर लेवल एंड दे आर बेसिकली सपोज टू डू दैट वर्क. दिस इज व्हाट वी कॉल प्लानिंग. तो हम ऐसा कुछ करते हैं अपनी लाइफ में, हम ऐसा प्लान आउट करते हैं. आप लोग में से भी बहुत सारे लोग अलार्म लगा के उठते होंगे तो प्लानिंग होती है ना. योर पेरेंट्स दे आर प्लानिंग अबाउट योर फ्यूचर व्हेन दे आर सेविंग द मनी फॉर योर हायर स्टडीज एंड फॉर योर मैरिज पर्पसेस. तो दे आर डूइंग द फाइनेंशियल प्लानिंग इन दैट वे, राइट, व्हेन दे सेव मनी फॉर योर फ्यूचर. हियर आई वॉन्टेड टू डिस्कस विद यू टू वर्ड्स, वन इज गोल्स, एक है ऑब्जेक्टिव्स. डू यू फाइंड एनी डिफरेंस बिटवीन दीज टू टर्म्स, या आपको लगता है कि दोनों वर्ड्स इंटरचेंजेबली यूज हो सकते हैं. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स, डू यू फाइंड एनी डिफरेंस बिटवीन दीज टू टर्म्स. कभी सोचा इसके बारे में कि दोनों सेम है, गोल भी वही है जो ऑब्जेक्टिव है, ऑब्जेक्टिव भी वही है जो गोल है, या दोनों में डिफरेंस है. नहीं डिफरेंस, मैं बताता हूं. अगर मैं ये बोलूं मेरा गोल है टू इंक्रीज सेल, सेल को बढ़ाना, एक रुपए से भी सेल बढ़ जाएगी तो मेरा गोल अचीव हो गया है ना, टू इंक्रीज सेल. अगर मैं ये बोलूं टू इंक्रीज सेल बाय 10% तो ये ऑब्जेक्टिव. व्हेन यू डिपिक्ट योर गोल इन एब्सोल्यूट टर्म्स, वहां पे तो एक रुपए से भी सेल बढ़ गई तो बढ़ गई भाई सेल, वो गोल है. लेकिन जब मैं कहती हूँ मैंने 10% से सेल बढ़ानी है या 5 लाख से अपनी सेल बढ़ानी है तो वो ऑब्जेक्टिव. व्हेन यू कन्वर्ट योर गोल इनटू न्यूमेरिक टर्म्स दैट इज बीइंग कॉल्ड ऑब्जेक्टिव. जब आप अपने गोल को न्यूमेरिकल टर्म्स में एक्सप्रेस करते हो तो वो ऑब्जेक्टिव बन जाता है. सो दैट्स व्हाई वी ऑलवेज हैव टू सेट ऑब्जेक्टिव्स नॉट गोल्स. प्लानिंग में आपने पहले अपने एम्प्लॉइज को, अपने सारे लेबर क्लास को बताना है कि व्हाट इज आवर ऑब्जेक्टिव एंड ऑब्जेक्टिव्स आर ऑलवेज टू बी एक्सप्रेस्ड इन न्यूमेरिकल टर्म्स.
ठीक है, और अचीवेबल होने चाहिए। मतलब ये कहना कि चांद से तारे तो ऊपर से तारे तोड़ लाऊंगा या चांद को नीचे ले आऊंगा, दैट इज नॉट अचीवेबल। ठीक है, तो गोल्स आर टू बी कन्वर्टेड इनटू ऑब्जेक्टिव एंड दैट शुड बी अचीवेबल। ठीक है, नेक्स्ट इम्पॉसिबल वाली बात नहीं करनी, जो पॉसिबल हो ही नहीं सकती ऐसा नहीं है। मेरा लेबर क्लास जो है वो उन ऑब्जेक्टिव को अचीव कर सके, उनके लेवल को देखते हुए, उनकी वर्किंग कैपेसिटी को देखते हुए हमें ऑब्जेक्टिव क्या करने हैं, सेट करने हैं। अगर आप जरूरत से ज्यादा ऑब्जेक्टिव सेट करोगे, दे विल गेट डिसहार्टन्ड, उन्हें लगेगा हम तो अचीव ही नहीं कर पा रहे, वो हमसे नाराज हो जाएगा। सो वेन एवर यू आर इंडल्जिंग योर सेल्फ इन प्लानिंग, दैट इज टू बी डन फ्रॉम द व्यू पॉइंट ऑफ योर वर्कर्स, क्योंकि अल्टीमेटली गोल्स और ऑब्जेक्टिव हमारे वर्कर्स ने अचीव करने। नाउ आई हैव थ्री लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट इन माय ऑर्गेनाइजेशन, एट व्हाट लेवल द प्लानिंग इज बीइंग डन? टॉप लेवल। क्यों मिडिल लेवल कोई प्लानिंग नहीं करेगा? लोअर लेवल कोई प्लानिंग? मेरे हिसाब से प्लानिंग इज डन एट ऑल लेवल। ये क्वेश्चन है, एट व्हाट लेवल द प्लानिंग इज बीइंग डन? एट ऑल लेवल। अगर प्रिंसिपल ने प्लानिंग कर दी और मेरे को बता दिया कि इस मंथ तक आपको सिलेबस खत्म करवाना है, मैं भी तो प्लानिंग कर रही हूँ, मैं करवा रही हूँ ना आपको कि पहले चैप्टर कौन सा करना है, बाद में कौन सा करना है, इन बिटवीन आई पिक्ड द सेकंड बुक, दिस इज माय प्लानिंग। सो मैं आई एम वर्किंग एट द मिडल लेवल बट आई एम डूइंग द प्लानिंग। ठीक है, शी टोल्ड मी एवरी वीक यू हैव टू कंडक्ट द टेस्ट, कौन से चैप्टर का टेस्ट लेना है, कितने मार्क्स का लेना है, दिस आई एम डूइंग ना। तो अगेन आई एम बिलोंगिंग टू द मिडल लेवल बट आई एम डूइंग द प्लानिंग। ठीक है, तो प्लानिंग हर लेवल पे होती है, बाकी हम लोग जब चैप्टर को एलैबोरेट करेंगे वी विल सी। वेरी स्मॉल चैप्टर, मीनिंग है, प्रोसेस है, फीचर्स हैं और लिमिटेशंस है। ठीक है, या इम्पोर्टेंस भी है। तो चार पांच टॉपिक्स में चैप्टर को उसने समेटा है। एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हुआ करता था टाइप्स ऑफ प्लांट्स, दैट हैज बीन डिलीटेड फ्रॉम आवर सिलेबस। सो फ्रॉम टुमारो ऑनवर्ड्स वी विल कंटिन्यू विद दिस चैप्टर, राइट? यस वंशिका, इट इज स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस।